Good morning, children. Today we are going to study lesson number 6, sense organs. You know what are sense organs? Sense organs are the body organs by which we are able to see, smell, hear, taste, or touch, or feel the things around us. You know what are the 5 sense organs? The 5 sense organs are the eyes, nose, ears, skin, and the tongue. So today we are going to read about the sense organs. So did you understand? Any organ of the body which responds to external stimuli by conveying impulse to the sensory nerve system. This is called the sense organ. We are going to read about the sense organs. Our body uses 5 sights, senses: sight, hearing, smell, taste, or touch, to feel and sense the things around us. So by these, the organs through which we get this information are known as sense organs. So these organs through which we get the information around us are known as sense organs. These organs are eyes, nose, ears, tongue, and skin. First one is eye. So let us read about the sense organs in detail. First one is eye, sense of sight. Our body helps us to see the objects around us. Through eyes only we are able to see the things around us. When we look at an object, the light from the object enters our eyes and immediately sends signal to the brain. When we look at the object, the light enters our eye from the object and it immediately sends the message to the brain. And the brain helps us to know the shape, size and the color of the object we are seeing. So this way we can see the object. Working of an eye. How does an eye work? You can just understand this point from here. An object is in front of the eye. An image is formed inside the eye. हमारे सामने एक object रखा हुआ है और उसकी object. An object is in front of the eye. An image is formed inside the eye. एक object रखा है हमारे सामने और उसकी image कहाँ पे बन रही है? Eyes पे बन रही है. ठीक है. द नर्व्स ऑफ द आई सेंड मैसेजेस टू द ब्रेन. और फिर आईज की जो नर्व्स है वो मैसेज कहाँ भेजती है? ब्रेन को भेजती है. ब्रेन रीड करता है उन मैसेजेस को. द ब्रेन रीड्स द मैसेज एंड एनेबल्स अस टू सी द ऑब्जेक्ट. सो दिस इज क्लियर हाउ कैन वी सी एन ऑब्जेक्ट. नाउ कम्स केयर ऑफ द आई. हाउ कैन वी टेक केयर ऑफ आवर आईज? ऑलवेज सिट अप व्हाइल रीडिंग और राइटिंग. हमेशा बैठ के पढ़ना चाहिए. ऑलवेज सेट अप वाइल रीडिंग और राइटिंग. डू नॉट रीड वाइल लेइंग डाउन और मूविंग इन द कार एंड अ बस. हमेशा बैठ के पढ़ो या लिखो. कभी भी मूविंग बस या व्हीकल होती है उसमें मूव करते करते नहीं पढ़ना चाहिए, है ना. फिर इट स्ट्रेन्स द आईज. अगर हम ऐसा करते हैं तो क्या होता है? हमारी आईज पे जोर पड़ता है. कीप द बुक ऑन 1 foot away from your eyes. और eyes से कम 1 foot की दूरी पे होना चाहिए books. एकदम eyes के close रख के नहीं पढ़ना चाहिए. अगर ऐसा हम करेंगे तो क्या होगा? हमारी eyes को strain पड़ेगा. Second, do not watch television or read for a long time. ठीक है. हमें ज्यादा देर तक टीवी भी नहीं देखनी चाहिए और ज्यादा देर तक रीडिंग भी नहीं करनी चाहिए. सिट एट लीस्ट 6 feet अवे फ्रॉम द टीवी सेट. टीवी जब हम देखने बैठते हैं तो एकदम टीवी के पास नहीं बैठना. वी शुड सिट एट लीस्ट एट 6 feet अवे फ्रॉम द टीवी. थर्ड, डू नॉट रीड इन डिम और ब्राइट लाइट. एकदम डिम लाइट भी नहीं होनी चाहिए जब आप पढ़ रहे हैं और बहुत ज्यादा ब्राइट लाइट भी नहीं होनी चाहिए. दोनों ही केसेस में इट स्ट्रेन्स अवर आईज. मेक श्योर दैट द लाइट इज गुड इनफ फॉर रीडिंग. सफिशियंट लाइट होती है उसी में हमें पढ़ना है. फोर्थ पॉइंट, डू नॉट रब योर आईज विद डर्टी हैंड्स और क्लोथ. गंदे हाथों से या गंदे कपड़े से हमें आईज को कभी भी रब नहीं करना है. जर्म्स कैन एंटर योर आईज एंड कॉज इन्फेक्शन. अगर हम ऐसा करते हैं तो क्या होगा? हमारे आईज में जर्म्स चले जाएंगे और उसके कारण इन्फेक्शन हो जाता है. सो वी शुड अवॉइड दिस. फिफ्थ पॉइंट, वॉश योर आईज सेवरल टाइम्स विद क्लीन वाटर एवरी डे. हमेशा रोज हमें बहुत बार कई बार हमें आंखें धोनी चाहिए क्लीन वाटर से. यूज क्लीन कोल्ड वाटर टू वॉश योर आईज. After washing your eyes, wipe them with a clean and dry towel. और eyes को धोने के बाद हमें उन्हें clean और dry towel से ही clean करना चाहिए. The second point is about the ears. कानों से हम कैसे सुनते हैं? Sense of hearing. Our ears help us to hear.
Some sounds such as soft music are pleasant to hear. कुछ गाने म्यूजिक चल रहा है, कोई गाना चल रहा है तो हमें बहुत अच्छा लगता है सुनने. अदर साउंड सच एज नॉइज ऑफ द ट्रैफिक एंड लाउड म्यूजिक हर्ट्स आवर ईयर्स. और जब हम कुछ आवाजें हैं जो हमारे कानों को बहुत अच्छी लगती है, जैसे म्यूजिक चल रहा है तो अच्छा लगता है ना. और जब हमें नॉइस आती है या ट्रैफिक का बहुत शोर आता है तो वो हमारे कानों को बिल्कुल भी अच्छा नहीं लगता है. ठीक है, तो लेट अस सी हाउ द ईयर वर्क्स. वर्किंग ऑफ द ईयर. द आउटर ईयर कैचेस साउंड फ्रॉम द सराउंडिंग एंड सेंस देम टू द इनर ईयर. आउटर ईयर क्या करता है, सुनता है कि क्या हो रहा है, तो वहां से साउंड जाती है और ये हमारे इनर ईयर में चली जाती है. द नर्व्स इन द इनर ईयर सेंड मैसेज टू द ब्रेन. और इनर ईयर में जो भी नर्व्स होती है वो कहाँ पे मैसेज भेजती है, ब्रेन को मैसेज भेज देती है तुरंत. और द ब्रेन रीड्स अ मैसेज एंड एनेबल्स अस टू हियर द साउंड. और ब्रेन देखता है वो मैसेज, जैसे ही रीड करता है वो बताता है कि कहाँ से आवाज आ रही है, क्या आवाज आ रही है. सो यू कैन नो हाउ द ईयर वर्क्स. Now we should take proper care of our ears. Care of the ears. Never insert any pointed object into the ear. कान के अंदर में हमें कोई भी pointed चीज नहीं डालनी. It damages the eardrum. ये हमारे कान का जो पर्दा होता है, eardrum जो होता है, उसको harm करता है, damage कर देता है. Second, clean your outer ears with the clean towel. Outer ear जो होता है, कान के बाहर वाला जो portion होता है, उसको हमेशा clean towel से, dry towel से या clean करना चाहिए. Loud sounds damage your eardrum. और जब बहुत तेज sounds होते हैं उससे भी हमारा eardrum जो है वो damage हो जाता है. तो loud sounds जहाँ पे हो रहा है वहाँ पे we should not be there. Never hit people on their ears. और कान पे कभी भी किसी को hit नहीं करना चाहिए. ठीक है, is this clear? Now comes nose. What does nose do? Nose. The senses of smell. Nose से हम smell करते हैं, है ना, कि कैसी खुशबू आ रही है, कि बदबू आ रही है, कुछ अच्छी smell है, pleasant smell है, scent है, या कोई गंदा smell आ रहा है. तो ये सब हमें कैसे पता चलता है, nose से पता चलता है. See in the picture you can see rose की smell आ रही है, onion की smell आती है, garbage का है, dustbin का. तो सब अलग अलग type की fragrance होती है, वो सब हम कैसे पता चल सकते हैं, nose से. Nose senses of the smell. Our nose helps us to smell the things. Nose से हम smell करते हैं चीजों को. Some smells are pleasant, such as smell of the rose or good food. कुछ अच्छा लगता है, जैसे rose की smell अच्छी लगती है, कुछ अच्छा खाना बनता है तो वो scent भी हमें बहुत अच्छा लगता है. Some smells are unpleasant, such as the foul smell of the garbage. और कचरे की जैसे बदबू आती है, वो हमें garbage का smell है, वो बिल्कुल भी अच्छा नहीं लगता है. We cover our nose to keep out the foul smell. और जब ऐसे स्मेल आती है, बदबू आती है, तो हम क्या करते हैं, हमारे नोज को कवर कर लेते हैं. ठीक है, नाउ लेट अस सी हाउ द नोज वर्क्स. द स्मेल और द परफ्यूम रीचेस द नोज. सबसे पहले स्मेल और परफ्यूम जो भी है वो हमारे नोज में जाती है. द नर्व्स इन द नोज सेंड मैसेज टू द ब्रेन. और फिर नोज के अंदर जो नर्व्स हैं वो ब्रेन को मैसेज भेजती हैं. ब्रेन रीड्स द मैसेज एंड एनेबल्स टू स्मेल और स्मेल द परफ्यूम. और ब्रेन वो मैसेज को पढ़ता है और वो बताता है कि स्मेल अच्छी है या खराब है, कहाँ की स्मेल आ रही है. सो दिस इज क्लियर. नाउ हाउ कैन वी टेक केयर ऑफ आवर नोज. हाउ कैन वी टेक केयर ऑफ आवर नोज. डू नॉट पिक योर नोज विद एनी शार्प ऑब्जेक्ट. वी शुड नॉट पिक द नोज विद द शार्प ऑब्जेक्ट. नोज क्लीन करना है तो कभी भी कोई शार्प ऑब्जेक्ट को नोज में इंसर्ट नहीं करना है. डू नॉट यूज डर्टी हैंडकरचीफ टू ब्लो योर नोज. डोंट यूज अ डर्टी हैंडकरचीफ. It causes infection. To clean your nose, you should always use a clean hanky. Fourth is the skin. Senses of touch of feet. Skin. Through the skin, we can feel about the things around us. Our skin helps us to find out what a thing is like. It helps us to feel. Skin से ही हम feel कर पाते हैं कि क्या चीज़ है. Suppose करो कोई चीज़ गर्म पड़ी है आपके पास. Something hot is placed and something cold is placed. है ना, हियर यू कैन सी इन द पिक्चर. तो हम उसे टच करके बता सकते हैं कि हॉट है और ये कोल्ड है. टू नो इफ थिंग इज हॉट कोल्ड सॉफ्ट हार्ड रफ और स्मूथ वी नीड टू टच इट. कोई भी चीज है जब हमें उसे पता करना है कि वो कैसी है तो हमें कैसे पता चलता है, उसको टच करके ही पता चलता है. स्किन हेल्प अस टू फील. नाउ वी कैन सी वर्किंग ऑफ द स्किन. हाउ डज द स्किन वर्क.
द स्किन टचेज एन ऑब्जेक्ट. स्किन क्या करती है? टच करती है किसी ऑब्जेक्ट को. जब भी हम किसी ऑब्जेक्ट को टच करते हैं द नर्व्स ऑफ द स्किन सेंड मैसेज टू द ब्रेन. स्किन में भी नर्व्स है, वो मैसेज कहाँ भेज देती है? ब्रेन को मैसेज भेज देती है. ठीक है. द ब्रेन रीड्स अ मैसेज एंड एनेबल्स अस टू फील द ऑब्जेक्ट. ब्रेन वो मैसेज को रीड करता है और हमें पता चलता है कि वो कैसा ऑब्जेक्ट है, उसको हम फील कर देते हैं. Now, how can we take care of our skin? हम स्किन की कैसे केयर कर सकते हैं? We should take a bath with soap and water to remove the dirt and sweat from our skin. हमें हमेशा साबुन से और पानी से नहाना चाहिए और जिससे कि हम हमारी बॉडी के जो भी डर्ट है और स्वेट यानी पसीना वो हटा सकें अपनी स्किन पे से. We should always wear clean clothes. नहा लिया और वापस ही अगर डर्टी क्लोथ्स पहन लिए तो क्या होगा? जर्म्स चले जाएंगे हमारे अंदर. इसलिए वी शुड ऑलवेज वियर क्लीन क्लोथ्स. नहाने के बाद क्लीन क्लोथ्स पहनने चाहिए. वी शुड अप्लाई एन एंटीसेप्टिक लोशन ऑन एनी स्क्रैच और कट ऑन द स्किन टू कीप अवे द जर्म्स. और अगर हमारे कहीं कट लग गया है, कहीं चोट लग गई है, तो वी शुड अप्लाई एंटीसेप्टिक लोशन. कोई भी एंटीसेप्टिक लोशन लगाना है उसको. ठीक है. नाउ कम्स द टंग. व्हाट इज अ टंग? टंग यानी जीभ. ठीक है. टंग द सेंसेस ऑफ टेस्ट. कोई भी चीज का टेस्ट है जो हमें कैसे पता चलता है? टंग से पता चलता है. कोई भी चीज हम का टेस्ट के बारे में आवर टंग हेल्प अस टू टेस्ट द थिंग्स. द सर्फेस ऑफ द टंग हैज मेनी टेस्ट बड्स. दे टेल अस अबाउट द डिफरेंट टेस्ट. ये जो टंग है यहाँ पे बहुत सारे सर्फेसेस हैं, तो वो हमें बताते हैं कि कैसे हम टेस्ट करते हैं. टेस्ट आवर टंग हेल्प अस टू टेस्ट द थिंग्स. टेस्ट करने के लिए हमें टंग से पता चलता है. द सर्फेस ऑफ द टंग हैज मेनी टेस्ट बड्स. यू कैन सी हियर लॉट ऑफ टेस्ट बड्स आर देयर. बिटर, सो, सॉल्टी, स्वीट, सॉल्टी, सो, है ना. यू कैन सी दीज आर द टेस्ट बड्स विच डिफरेंशिएट अबाउट द टेस्ट. दे टेल अस अबाउट द डिफरेंट टेस्ट. इन टेस्ट बड्स से हमें डिफरेंट टेस्ट के बारे में पता चलता है. फोर काइंड्स ऑफ टेस्ट बड्स, स्वीट, सो, सॉल्टी and bitter are found in the different areas of the tongue. So in this diagram you can see the different taste buds. So working of the tongue, how does the tongue work? Food enters the mouth and touches the taste bud. जब हम खाना खाते हैं तो वो हमारे मुंह में जो खाना जाता है, पहुंच जाता है, तो वो क्या होता है? हमारे टेस्ट बड्स को टच करता है. These taste buds send the message to the brain through the nerves. यहाँ पे भी nerves होती हैं जो messages कहाँ पे भेज देती है? Brain को message भेजती है. Brain reads the message and help us to taste. और brain read करता है इन message को और help करता है हमें taste करने के लिए. So this is the way how we can taste from, we can sense, see the sense of the taste. Care of the tongue. We should take proper care of the tongue also. So what are the steps for the caring of the tongue? Clean your tongue every morning with the tongue cleaner. हमें हमेशा tongue cleaner से अपनी tongue को clean करना चाहिए. Don't eat very hot things because they can burn your taste buds. और हमें कभी भी hot things नहीं खानी चाहिए, क्योंकि अगर बहुत ज्यादा hot चीजें हमने eat किया तो क्या होगा? They will burn our taste buds. So these are the things. So we have learnt about the sense organs and how they help us and how we should take care of them. So just go through the lesson, read it